Hello students, today our topic of discussion is what is an economy. Let's start. Economy क्या होती है? People perform different economic activities to earn their living. मीन्स के लोगों के द्वारा एक्टिविटी जो परफॉर्म की जा रही हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जा रही हैं टू अर्न देयर लिविंग, उनको लिविंग को अर्न करने के लिए वो क्या होती है आपकी इकोनॉमी. इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ मीन्स कंजम्पशन, प्रोडक्शन, इन्वेस्टमेंट एंड एक्सचेंज. कंजम्पशन मीन्स किसी चीज़ को कंज्यूम करना, उसको यूज़ करना. प्रोडक्शन मीन्स प्रोडक्शन ऑफ, जैसे आप जानते हो, प्रोडक्शन मीन्स कन्वर्टिंग रॉ मटेरियल इनटू द फिनिश प्रोडक्ट्स. एंड इन्वेस्टमेंट्स मीन्स किसी प्रोडक्ट में, किसी चीज़ में, किसी जगह में पैसा, मनी को इन्वेस्ट करना. एंड एक्सचेंज मीन्स एक्सचेंजिंग ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज. ठीक है, इन चारों एक्टिविटीज़ ये क्या होगी आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़. एक्टिविटीज परफॉर्म्ड बाय द पीपल टू अर्न देयर लिविंग इज योर इकोनॉमी. डेफिनेशन देखते हैं इसकी क्या है. इकोनॉमी इज अ सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम है वह विच, जिसके द्वारा पीपल ऑफ एन एरिया, एक एरिया के लोग अर्न देयर लिविंग, अपने लिविंग को अर्न करते हैं, वो क्या होगी आपकी इकोनॉमी. क्लियर. नेक्स्ट है हमारा टॉपिक नेचर. व्हाट इज द नेचर ऑफ इकोनॉमी. नेचर मीन्स इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो नेचर के अकॉर्डिंग डिवाइड की गई हैं. जैसे कि कोई भी एक्टिविटीज़ है, मान लीजिए इंडिया में ज़्यादातर पीपल, मान लीजिए एरिया ये, द पीपल ऑफ दिस एरिया मोस्टली परफॉर्म द एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़. लेट अस टेक एन एग्जांपल कि इस एरिया के लोग, ज़्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर रहे हैं. तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो एरिया है ये क्या है आपका एग्रीकल्चर इकोनॉमी. मीन्स इस इकोनॉमी को हम क्या नाम देंगे, एग्रीकल्चर इकोनॉमी. अगर किसी और इकोनॉमी के लोग इंडस्ट्रीज में ज़्यादा इन्वॉल्व हैं तो हम क्या करेंगे वहाँ पे इंडस्ट्रीज इकोनॉमी. मीन्स जो एक्टिविटीज वो परफॉर्म कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, उनके नेचर के अकॉर्डिंग, तो उनके नेचर के अकॉर्डिंग उसको वहाँ पे डिवाइड किया गया. क्लियर. देन टाइप्स ऑफ इकोनॉमी. अब नेचर के अकॉर्डिंग एक्टिविटीज को डिवाइड किया गया, लेकिन उस एक्टिविटीज को डिवाइड करने के लिए आगे क्या किया गया, टाइप्स ऑफ इकोनॉमी डिवाइड की गई किसमें, 3 पार्ट्स में. सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, सेकंड फ्री इकोनॉमी, एंड थर्ड इज मिक्स्ड इकोनॉमी. सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, फ्री इकोनॉमी एंड मिक्स्ड इकोनॉमी, ये तीनों इकोनॉमी को डिवाइड किया गया डिपेंडिंग ऑन द डिग्री ऑफ कंट्रोल. मींस कितना कंट्रोल है वहां पे, इकोनॉमिक एक्टिविटीज पे कितना कंट्रोल है, उसके अकॉर्डिंग इन एक्टिविटीज को डिवाइड किया गया. सेंट्रली प्लान, फ्री इकोनॉमी एंड मिक्स्ड इकोनॉमी. सबसे पहले देखते हैं सेंट्रली प्लान इकोनॉमी. सेंट्रली प्लान इकोनॉमी इज दैट इकोनॉमी विच इज टोटली कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट. जैसे कि किसी एक पर्टिकुलर अथॉरिटी में से एक अथॉरिटी है, वो अथॉरिटी इस पूरी इकोनॉमी को, पूरी जो इकोनॉमी है उसको कंट्रोल कर रही है. मीन्स उस इकोनॉमी को सेंट्रली कंट्रोल किया जा रहा है बाय द अथॉरिटी. ठीक है, यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हैं बाय द गवर्नमेंट. उसके बाद सेकंड इकोनॉमी फ्री इकोनॉमी. फ्री इकोनॉमी इज दैट इकोनॉमी विच इज कंट्रोल्ड बाय द पीपल बाय देयर सेल्फ. मीन्स लोगों के द्वारा, खुद के द्वारा ही कंट्रोल किया जाने वाली इकोनॉमी. एंड थर्ड इकोनॉमी योर मिक्स्ड इकोनॉमी मीन्स यहाँ पे गवर्नमेंट भी है एंड लोग भी है, दोनों को प्लस किया तो वहाँ पे क्या बनती है आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी. तो सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी में हम एग्जांपल लेते हैं जैसे कि चाइना, रशिया, जो आपके ये कंट्रीज हैं, यहाँ पे क्या है सेंट्रली प्लान. मीन्स टोटल जो कंट्रोल है वो किसका है, गवर्नमेंट का. वहाँ पे पीपल का कंट्रोल नहीं है, पब्लिक का कंट्रोल वहाँ पे नहीं है. टोटल इकोनॉमी इज कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट. एंड फ्री इकोनॉमी में एग्जांपल ले सकते हैं हम यूएसए, यूके. तो इन कंट्रीज में किसका कंट्रोल है, पब्लिक. मीन्स पब्लिक कंट्रोल यहाँ पे इकोनॉमी है. एंड मिक्स्ड इकोनॉमी मीन्स लाइक इंडिया. इंडिया में कौन सी इकोनॉमी है, मिक्स्ड इकोनॉमी. यहाँ पे पब्लिक प्लस गवर्नमेंट दोनों को कंट्रोल किया जाता है, तो वो क्या होगी आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी. आई होप इट इज क्लियर टू यू. अब देखते हैं सेंट्रल प्लान इकोनॉमी में क्या होता है, टोटल जो कंट्रोल है तो गवर्नमेंट का होता है. मीन्स वहां पे सब कुछ कौन कंट्रोल करेंगे, गवर्नमेंट. जो भी आपका प्राइस होगा, कौन सी गुड्स बनाई जाएंगी, कौन सी गुड्स मार्केट में बेची जाएंगी, सारा कंट्रोल, जो सारे डिसीजन कौन लेगी, गवर्नमेंट लेगी. फ्री इकोनॉमी में पब्लिक. मीन्स प्राइस क्या होगा वो पब्लिक वहां पे डिसाइड करेगी. पब्लिक मीन्स वो जो प्राइस होगा प्रोडक्ट का वो कौन डिसाइड करेगा, मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है उसके अकॉर्डिंग प्राइस वहां पे सिलेक्ट किया जाएगा. मीन्स कौन सी पॉलिसी न्यू इकोनॉमी में लेके आनी है वो कौन सिलेक्ट करेगी, पब्लिक. उसके बाद मिक्स्ड इकोनॉमी इंडिया, ये तो आपको पता ही है. यहाँ पे मिक्स्ड मीन्स गवर्नमेंट प्लस पब्लिक दोनों मिलके काम करते हैं, जो वो क्या होगी आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी. अब हम करते हैं डिफरेंस तीनों में.
तो फर्स्ट क्या है आपकी सेंट्रल प्लान। सेंट्रल प्लान मीन्स वो इकोनॉमी जो भी इकोनॉमिक डिसीजंस होंगे, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होंगी, वो कौन कंट्रोल करेगा उसको? गवर्नमेंट। जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज लाइक कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, वो टोटली कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट। एंड इन द फ्री इकोनॉमी इट इज टोटली कंट्रोल्ड बाय द मार्केट फोर्सेस। मार्केट में फोर्सेस, मार्केट में क्या चल रहा है उसके अकॉर्डिंग ये डिसाइड किया जाएगा। एंड लास्ट इज मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी मार्केट फोर्स प्लस गवर्नमेंट, दोनों को प्लस किया तो वहां पे क्या बनती है आपकी? मिक्स्ड इकोनॉमी। सेकंड, इकोनॉमिक डिसीजंस आर फॉर सोशल वेलफेयर। जो भी इकोनॉमिक डिसीजन यहाँ पे लिए जाएंगे वो किसके लिए होंगे? सोशल वेलफेयर के लिए। मींस गवर्नमेंट किसके लिए सोचेगी? सोशल वेलफेयर के लिए। एंड सेकंड, फ्री इकोनॉमी में प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। और फ्री इकोनॉमी मींस वहां पे क्या है? इकोनॉमी बाय द पीपल, लोगों के द्वारा इकोनॉमी चल रही है, तो वहां पे क्या होगा? वो अपने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइजेशन करेंगे, वहां पे सोशल वेलफेयर के लिए कोई नहीं जाएगा। एंड मिक्स्ड इकोनॉमी बोथ, यहाँ पे दोनों पर्संस हैं तो वहां पे सोशली भी चलेगा एंड प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इज ऑल्सो देयर। एंड थर्ड, कंज्यूमर इज नॉट सॉवरियन। वहां इन द सेंट्रल प्लान इकोनॉमी कंज्यूमर इज नॉट सॉवरियन। कंज्यूमर की वहां पे सॉवरियन नहीं, मीन कंज्यूमर की वहां पे कोई सुनेगा तो कौन से प्रोडक्ट्स मार्केट में बेचे जाएंगे, क्या मार्केट में अवेलेबल होगा, दैट इज टोटली कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट। एंड फ्री इकोनॉमी कंज्यूमर इज सॉवरियन, मींस जहां पे कंज्यूमर जो चाहेगा वो अपने अकॉर्डिंग अपने प्रोडक्ट्स वहां पे मार्केट में बना सकता है। एंड मिक्स्ड इकोनॉमी सॉवरियन प्लस पीडीएस। पीडीएस मींस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसमें कंज्यूमर भी है प्लस गवर्नमेंट, दोनों वहां पे कंट्रोल कर रहे हैं। फोर्थ पॉइंट, गवर्नमेंट डिसाइड प्राइस। In the central planned economy, only government is there which decide the price of product in the market. And the free economy, market decides price. जो भी market forces होंगे, मार्केट में डिमांड चल रही है, प्राइस चल रही है, सप्लाई चल रही है, उसके अकॉर्डिंग जो मार्केट के सिचुएशन है वो डिसाइड करेगी मार्केट का प्रोडक्ट का प्राइस। देन नेक्स्ट इज गवर्नमेंट प्लस पीपल। गवर्नमेंट एंड लोग, जो मार्केट है प्लस गवर्नमेंट, मीन्स जो नेसेसिटीज हैं, जैसे कोई भी नेसेसिटीज है उसके प्राइस कौन सेलेक्ट करेगी? बाय द गवर्नमेंट। जैसे हम कह सकते हैं यहाँ पे वीट है, वीट का जो प्राइस है वो कौन सेलेक्ट करेगा? गवर्नमेंट। लेकिन जो अदर प्रोडक्ट्स हैं उनके प्राइस कौन करेंगे? पीपल। एंड लास्ट, पब्लिक सेक्टर डोमिनेटेड बाय द पब्लिक सेक्टर, मीन्स टोटली कंट्रोल्ड बाय द पब्लिक सेक्टर एंड टोटली प्राइवेट सेक्टर, एंड दिस इज द बाय द बोथ। आई होप इट इज क्लियर टू यू। इट्स वेरी इजी एंड दिस इज लास्ट वीडियो ऑफ दिस चैप्टर। प्लीज़ एक बार इसको बुक से भी अच्छे से पढ़ना ताकि जो आपको और क्लियर हो सके। इफ़ देयर इज इन डाउट प्लीज़ कमेंट मी। थैंक्स एंड हैव अ नाइस डे।